मैंने एक बार दादाजी का फोन साइलेंट मोड से हटा दिया था, तब से मेरे गांव में ये अफवाह फैली कि मैं फोन ठीक कर लेता हूँ। मैंने अपनी जिंदगी में आज तक सिर्फ और सिर्फ धोखे ही खाए हैं। सेब, अंगूर, आम सब धोखे ही खाए हैं। और आप भी धोकर खाया करो, स्वास्थ्य के लिए अच्छा रहता है। मैं तो एसी की हवा खाने एटीएम में जाता था, वो पगली पैसे वाला समझकर मुझसे सेट हो गई। अगर कांच की कोई चीज टूटने के बाद भी घर में खामोशी है, तो समझ लो कि वह चीज मम्मी से टूटी है।